अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल M3 बवाल। और आज हम आए हैं अल बुराक गोट फार्म पर। हमारे साथ मौजूद है इस वक्त बकरा क्वीन गुरदीप कौर, वालेकुम अस्सलाम, और हमारे भाई अरसलान भाई, अस्सलाम वालेकुम, और आसिफ भाई, वालेकुम अस्सलाम। तो गुरदीप, हमने यहाँ से कोई बकरा परचेजिंग किया है। जी हाँ, हमने एक बकरा लिया। देख सकते हैं हम लोग वो बकरा। जी हाँ, कहाँ है भाई? वो जरीवाला खस्सी लाना मेरा। आप लोग देख रहे हैं बकरा क्वीन का जरी वाला खस्सी बकरा। तो आसिफ भाई, आपने यही बकरा क्यों चूज़ किया यहाँ पर? भाई इसकी खूबसूरती की वजह से, और इसका चलना वलना मुझे बहुत पसंद है। बकरे में बहुत नज़ाकत है, बहुत इसके लिए और अपने अल बुराक के ओनर अरसलान भाई ने भी सजेस्ट करे कि ये बकरा लो। बोले जल्दी मिलता नहीं है ये ब्रीड। कौन सी ब्रीड में है ये गंगापारी करके ब्रीड है। ज़्यादा तो नॉलेज नहीं है इसके बारे में हम लोग को। अभी अरसलान भाई बोल के हम लोग ने ये खस्सी ले लिए। देखो ना कितना खूबसूरत लग रहा है ये ऐसी था, ये वीडियो के लिए नहीं पहना, ये ऐसी था। पहले से इसको जरी वरी पहना हुआ था, जरी वाला खस्सी। हाँ।